आज हम बात करेंगे आप अपने किसी भी फ़नी वीडियो पे फ़नी साउंड कैसे ऐड कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री में कहाँ से डाउनलोड करना है ताकि आपके यूट्यूब पर कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक ना हो। तो फटाफट टाइम वेस्ट न करते हुए सीधे चलते हैं वीडियो की और अब देखते हैं कि कहाँ से आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो बिना कॉपीराइट या इफेक्ट। इससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना एंड बेल आइकन को ऑल कर देना ताकि नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो यहाँ पे बिना कॉपीराइट वाला यहाँ पे फ़नी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली क्रोम ब्राउज़र में जाना होगा। तो ये एप्लीकेशन सभी के पास होता है, तो सिंपली इस एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ सर्च बार में आपको टैप करना है और यहाँ पे आपको लिखना है पिक्सा बे लिखना है। इस प्रकार से पिक्सा बे लिखना है और सिंपली यहाँ से आपको सर्च कर देना है। खुलने के बाद यहाँ पे देख सकते हो इस प्रकार से आपका पिक्सा बे यहाँ पे वेबसाइट खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पे एक्सप्लोर दिख रहा है, उसको आपको इस प्रकार से थोड़ा सा इधर करना है और यहाँ पे आपको साउंड लेना है ना, फ़नी साउंड। तो यहाँ पे लिखा आएगा, यहाँ पे देख सकते हैं साउंड इफेक्ट लिखा हुआ आ रहा है, तो इसके ऊपर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। साउंड इफेक्ट के ऊपर जैसे क्लिक करोगे अब यहाँ पे आपको क्या लिखना है, फ़नी साउंड। तो चलो मैं लिख लेती हूँ यहाँ पे फ़नी साउंड। फ़नी साउंड इस प्रकार से आपको लिख लेना है यहाँ पे फ़नी। तो यहाँ पे देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ भी आ रहा है फ़नी साउंड इफेक्ट। तो इस प्रकार से आपको टैप कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कितना सारा फ़नी साउंड यहाँ पे आ चुका है। ये बिना कॉपीराइट यानी आपके यूट्यूब पर कोई भी यहाँ पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा, कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। यानी नॉन कॉपीराइट यहाँ पे साउंड है फ़नी का। तो मैं एक तो सुना के दिखा देती हूँ। तो इसको यहाँ पे देख सकते हो, आप सुन सकते हो फ़नी साउंड है जो कि यहाँ पे देख सकते हो 28,241 रियलिटी फ्री फ़नी साउंड इफेक्ट यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ भी आ रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो इतना सारा यहाँ पे फ़नी साउंड दिया है और बिना कॉपीराइट वाला दिया है। यहाँ से आप डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड करने के लिए सिंपली यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसा फ़नी आपको चाहिए यहाँ पे सुन के देख भी सकते हैं यहाँ पे। तो इस प्रकार से आप फ़नी साउंड यहाँ पे लिख सकते हैं। और भी किसी चीज़ का यहाँ पे साउंड चाहिए तो यहाँ पे सिंपली आपको लिखना है जिस चीज़ का साउंड चाहिए तो वो यहाँ पे आ जाएगा। तो इस प्रकार से सर्च कर लेना है और सुन लेना है और जो म्यूजिक यहाँ पे साउंड अच्छा लगे उसको आपको डाउनलोड कर लेना है और अपने वीडियो पर यहाँ पे यूज कर लेना है। कहीं भी कॉपीराइट यानी स्ट्राइक नहीं लगेगा। आपके यूट्यूब पर डालो चाहे फेसबुक पर डालो, कहीं पर भी डालो, कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा।